हेलो फ्रेंड्स, जय जिनेंद्र। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और अभी हम आए हैं घूमने के लिए। आज संडे है तो सोचा चलो वहाँ पे तो घूम के आते हैं। और ऐसे निकल पड़े थे तामिनी घाट में घूमने के लिए। तो बीच में ये एक होटल दिखा हमें, जिसका जो एंट्रेंस है, खाना है, वो बहुत अच्छा है, बहुत मस्त है। हमने यहाँ अक्खा मसूर, भिंडी फ्राई ये सब लिया था। बहुत अच्छा है। और आप देखोगे तो देखिए ऐसे सब ग्रीनरी है यहाँ पे, तो बहुत अच्छा लग रहा है। और आप ज़रूर विज़िट करना। मैं आपको दिखाती हूँ पूरा एंट्रेंस इसका कैसा है, क्या है। और इसका खाना तो बहुत अमेजिंग था, दाल खिचड़ी भी बहुत अच्छी थी। और चलो दिखाती हूँ मैं आपको कैसा है इसका एंट्रेंस। ऐसी मस्त हवा भी चल रही है और हवा में खाने का मज़ा, खाना चाहो तो उसका मज़ा तो दुगना हो जाता है। तो हम आए हैं यहाँ पे और इसका जो नाम है होटल कारवी। जो अब तामिनी के घाट में, ये तामिनी को जाता है ये रास्ता आगे का। तो उसमें साइड में ही, लेफ्ट हैंड साइड में ये रास्ता है। तो ये इसका बोर्ड है होटल कारवी। और ये देखिए इसका एंट्रेंस जो है ना, ऐसा छोटे सा घर रहता है ना पहले के ज़माने में, जो छोटे से हट रहते थे, वैसा है। और ऑफ कोर्स आप रास्ते पे हो, हाईवे पे हो, तो गाड़ियाँ आएंगी ही आएंगी। तो इसका एंट्रेंस तो मुझे बहुत मस्त लगा। और ये पुराना दगड़ी में जो है वो सब बांधकाम है, वो सब बंधा हुआ है। तो ये बहुत ठंडा रहता है वैसे भी, दगड़ी होने के कारण। तो ये इसका जो इंटीरियर जो है ना, वो तो बहुत ही क्यूट है। और ये देखिए ऊपर उन्होंने कौल डाले हैं, इसको कौल बोलते हैं। और ये देखिए एंट्रेंस इज़ वाव। सब लोग आए, मतलब मेरे फादर इन लॉ, मदर इन लॉ और मेरे हस्बैंड। इसका एंट्रेंस और ये देखिए इसके दरवाजे कैसे हैं। ये बैठने की जगह है यहाँ पे। और ये ऐसे साइड में सब उन्होंने पेड़ पौधे लगाए हैं। ये देखिए इन्होंने पेड़ पौधे भी बहुत अच्छे लगाए हैं आजू बाजू में। ये देखिए बहुत अच्छे अच्छे पेड़ पौधे लगाए हैं। इसकी वजह से जो धूप का ये है ना, वो बिल्कुल भी महसूस नहीं हो रहा है। और ठंडी हवा है, लाइट नहीं है, लाइट नहीं है, फिर भी इतनी गर्मी महसूस ही नहीं हो रही है, क्योंकि इतने अच्छे अच्छे पेड़ पौधे लगाए हैं इन्होंने। तो उसकी वजह से लाइट नहीं है, कुछ नहीं है, तो भी अच्छा फील हो रहा था। और ये देखिए मैं साइड में आ गई हूँ, आपको दिखा। ये देखिए भागते हुए क्योंकि उसको शूट में नहीं आना था। ये देखिए कितना मस्त लगाया है इन्होंने, बहुत अच्छा। थोड़ा सा टिपिकल, थोड़ा सा अच्छा गांव का फील देने वाला। ये देखिए वहाँ पे ऑरेंज है, यहाँ पे पिंक है, बहुत अच्छा लगा है। मस्त मस्त। ऐसा देखने के मज़ा, एक ऐसा देखने के लिए भी मज़ा आता है कि ऑफ कोर्स आपकी आंखों में होता है कि आपको क्या अच्छा लगता है, किसमें क्या अच्छा लगता है। तो इसमें हमें ये अच्छा लगा, खाना भी बहुत अच्छा था। भिंडी फ्राई खाया था हमने, अक्खा मसूर खाया, दाल खिचड़ी खाई। मैंने फ़ोटो नहीं लिया उस टाइम पे, पता नहीं था ना कैसा था एक्चुअली।
बहुत अच्छा था। ऑफ कोर्स मैं और सौरभ ज़रूर आएंगे खाने के लिए यहाँ पे। भिंडी तो आई लव लव लव। भिंडी एक्चुअली मुझे मेरे हाथ की और मेरे मॉम के हाथ की पसंद है, पर इनकी बहुत अच्छी थी भिंडी। तो या आप ज़रूर विज़िट करना होटल कारवी, जो तामिनी घाट में है। तामिनी घाट के रोड पे है एक्चुअली, लेफ्ट हैंड साइड में। तो आप ज़रूर विज़िट कर सकते हो। और बाहर कड़क धूप भी है, और इधर है ना इतना ठंडी हवा आ रही है ना, इतना शांत मस्त लग रहा है कि देखने जैसे है। मतलब ऐसा लग ही नहीं रहा कि आप एक्चुअली गर्मी। पुणे में है और गर्मी है अभी। हाँ। आज कुछ तो 21 या 22 मई कुछ तो है। तो मई के महीने में बहुत कड़क धूप है बाहर, पर यहाँ पे फिर भी इतना ठंड है इधर। और लाइट नहीं है। लाइट नहीं है, फिर भी इतना कुछ नहीं है ऐसे, मतलब ठंड हवा आ रही है। तो आपको कैसा लगा पप्पा? बढ़िया। और इसका शूटिंग भी बढ़िया। तो आप ज़रूर विज़िट करना। ये मतलब इसीलिए तो होता है पेड़ पौधे, राइट, कि इतना अच्छा सुकून भरा लगता है ना। बहुत अच्छा लग रहा है। और डू विज़िट। मैं तो फिर से यहाँ पे खाना खाने के लिए सिर्फ आने वाली हूँ यहाँ पे एक बार। भिंडी फ्राई, अक्खा मसूर को पसंद है, मुझे भिंडी पसंद है, तो वो खाएगा और मैं ये खाऊंगी। और ज़रूर आएंगे फिर हम तो यहाँ पे। आप भी विज़िट करना। और मैंने अभी एक जो अंकल दिखा है वो यहाँ के ओनर है। तो यस, ज़रूर आना, ज़रूर विज़िट करना। बाय। अभी चलते हैं आगे, अभी हम देखते हैं क्या करने वाले हैं। तो अभी हम आगे चलते हैं, फिर मैं आपको भी लेके चलती हूँ साथ में। और ये हम पहुंच गए कोई तो पॉइंट पे जिसका नाम मुझे पता नहीं है एक्चुअली, किसी को भी पता नहीं है। पर बहुत मस्त हवा चल रही है और मम्मी पापा ने एक पॉइंट बताया, सौरभ को भी पता था, बट हम कभी आए नहीं थे यहाँ पे। तो बहुत अच्छा लग रहा है और बहुत मस्त वाली हवा चल रही है। और देखते हैं अभी आगे क्या है। पर धूप बहुत होने के कारण थोड़ा सा लाइट का इशू हुआ है यहाँ पे वीडियो में। सो एडजस्ट कर लेना लाइट को आप अपने हिसाब से। ओके। और देखिए आगे क्या मिलता है हमको देखने के लिए। चलिए आप भी मेरे साथ। हाँ जी, तो ये रहा व्यू आगे से और इसका नाम मुझे पता चल चुका है क्या है। पर अगर आप कमेंट करोगे तो मैं आपको बताऊंगी कि इस पॉइंट का नाम क्या है। और आप ऑफ कोर्स सावधानी बरतना, अगर आप यहाँ पे आ रहे हो तो कमेंट में बताना, मैं नाम बताऊंगी ज़रूर। और ये देखिए हम थोड़ा सा नीचे आ गए थे देखने के लिए एक्चुअली क्या है। तो यहाँ पे थोड़े लोग ऑलरेडी है, जवान लोग हैं, यंगस्टर्स है। तो एक्चुअली आई थिंक कि नेचर में अगर आप हो तो आप नेचर के मज़े लो। एक्चुअली वहाँ पे इतनी हवा चल रही थी ना, इतनी हवा चल रही थी, यू शुड फील द नेचर आई थिंक। बट इन्होंने एक वो उनकी चॉइस थी ऑफ कोर्स, उन्होंने एक टेप लाया था और उस पर वो सॉन्ग्स चला रहे थे। बट देर आर अदर पीपल्स राइट, सो उनको क्या चाहिए, वी शुड थिंक अबाउट इट। इफ़ आप पब्लिक में हो तो आपको ये ध्यान में रखना चाहिए कि आप पब्लिक में हो और बाकी लोगों की प्राइवेसी, बाकी लोगों की जो उनको जो चाहिए नेचर से वो उनको नहीं मिल पा रहा है राइट। सो या वो थोड़ा सा परेशान हुआ मुझे कि यार हम नेचर में साइलेंस में नेचर को महसूस करने आए, उसका साइलेंस फील करने आए। बट या इट्स ओके, सबकी अपनी अपनी चॉइस रहती है राइट। सो आई डोंट नो व्हाट टू से। तेरा हाथ दिया।
कसलं वार आहे ना. उन्हाळ्यात एवढं काय आहे तर ते थंडीत काय गेलं. इथपर्यंत जरा पाणी वाहत निसर्ग इकडे गेलं की लगता है उन्होंने मेरी बात सुन ली थी और थोड़ी देर के लिए वो कहाँ तो चले गए थे उनका स्पीकर लेकर. उस टाइम पे मैंने अच्छे से महसूस किया नेचर. अपनी लास्ट क्लिप देखी होगी. अच्छे से फील किया, मज़े उठाए नेचर के, साइलेंस महसूस किया. आप यहाँ पे रेनी सीजन में जा सकते हो, बहुत अच्छा व्यू रहेगा, पर पैर संभाल के. स्लिपरी जगह है. और कमेंट सेक्शन में बताना अगर आपको यहाँ पे जाना है तो आपको नाम तो जानना ही पड़ेगा इस जगह का, तो मुझे कमेंट में बताना, मैं आपको ज़रूर बताऊँगी इस जगह का नाम. और आपको कैसा लगा ये अननोन प्लेस दामिनी घाट का. और प्लीज़ नेचर एंजॉय कीजिए, इट्स अ रिक्वेस्ट. और एंजॉय कीजिए नेचर.